चाओ चाओ वर्सेस कॉकेशियन शेफर्ड। पूरी वीडियो देखने के लिए वीडियो के एंड तक बने रहें। चाओ चाओ को ओरिजिन चाइना से है, कॉकेशियन शेफर्ड को ओरिजिन कॉकेशिया से है। चाओ चाओ की स्पीड 20 से 33 किलोमीटर पर आबो होती है, कॉकेशियन शेफर्ड की स्पीड 35 से 38 किलोमीटर पर आबो होती है। चाओ चाओ का वेट 16 से 41 केजी तक होता है, कॉकेशियन शेफर्ड का वेट 45 से 50 केजी तक होता है। चाओ चाओ की हाइट 43 से 56 सेंटीमीटर तक होती है, कॉकेशियन शेफर्ड की हाइट 64 से 75 सेंटीमीटर तक होती है। चाओ चाओ का लाइफ स्पैन 11 से 13 साल तक का होता है, कॉकेशियन शेफर्ड का लाइफ स्पैन 10 से 12 साल तक का होता है। चाओ चाओ का बाइट फोर्स 220 psi है, कॉकेशियन शेफर्ड का बाइट फोर्स 650 psi है। चाओ चाओ के कलर्स ब्लैक, फॉन, क्रीम रेड। कॉकेशियन शेफर्ड के कलर्स स्पाई बैड और स्पॉटेड कलर एक्सेप्ट लिवर ब्लू एंड ब्लैक। आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं।